एक बात को हमें बहुत स्ट्रांगली समझने की ज़रूरत है कि आपकी बॉडी को हर एक न्यूट्रिएंट की ज़रूरत है। तो हमेशा जब भी आप अपना आपको वेट लॉस पे जाना है, फैट लॉस पे जाना है, तो इंश्योर करना है कि आपकी बॉडी को सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स मिले। और जब आपकी बॉडी को सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं तो अपने आप ऑटोमेटिक वेट लॉस होता है। वेट लॉस का एक सिंपल सी टेक्निक है कि आपको कैलोरी डेफिसिट जाना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि जितनी कैलोरीज आपकी बॉडी बर्न करती है उससे कम कैलोरीज को इनटेक करना पड़ेगा।